Hello students, today we see the classification of control system on based on the feedback. Okay, see the classification of control system on the basis of feedback. There are two types, that is control system has two types. First one is open loop control system and next one is closed loop control system. Then again this closed loop control system has a two types, that is feedback system and it is feed forward system. Okay, but we can see only open loop control system, closed loop control system with feedback system. Okay, then see the first one, that is open loop control system. In open loop control system, what is the block diagram of this open loop control system? See, this is the block diagram of open loop control system. In this block diagram, see the blocks, that is controller and planet or the process. Okay, then see the process of this block diagram. Firstly, give the input reference, that is R of T is given to the controller. Then controller will generate the actuating signal, that is denoted by U of T. This actuating signal is given to the planet or the process. Okay, this planet and or process is gives the output controlled, which is denoted as C of T. Okay, this is the working of open loop control system, block diagram of open loop control system. In that we see R of T is input reference, U of T is actuating signal and C of T is denoted as a output controlled. Okay, then see the definition of open loop system is that any change in the output has no effect of the input. Means kya hota hai, jab bhi change hota hai apne output mein, tab आउटपुट में अगर चेंज होता है तो उसका जो इफेक्ट है वो इनपुट पे नहीं होता है. ठीक है, तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम. इसके एग्जांपल से अपने ऑटोमेटिक टोस्टर, कॉफी मेकर और ट्रैफिक कंट्रोल. ठीक है, ये है एग्जांपल्स है ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम के, कि क्या होता है उसका जब आउटपुट चेंज होता है तो उसका जो इफेक्ट है वो इनपुट पे नहीं होता है. उसी सिस्टम को क्या बोलते हैं अपन लोग, ओपन लूप सिस्टम. ठीक है, नेक्स्ट देखेंगे, दैट इज सेकंड वन इज दिस क्लोज लूप सिस्टम. देन सी द ब्लॉक डायग्राम ऑफ क्लोज लूप सिस्टम. दिस इज द ब्लॉक डायग्राम ऑफ क्लोज लूप सिस्टम. Then see again what is the difference of open loop system and closed loop system block diagram. This is the input reference is same as it is R of T. Then this is the difference, that is comparator will be used. This is the comparator, then controller, then is same as used in open loop system. Then
प्लांट और प्रोसेस सेम इन बोथ द डायग्राम्स, ब्लॉक डायग्राम्स. देन अगेन वन डिफरेंस इज दैट इज द फीडबैक एलिमेंट. ओके, दिस फीडबैक एलिमेंट इज दैट इज द सेंसर्स और डिफरेंट डिवाइसेस. सेंसर मीन्स टेम्परेचर सेंसर और डिफरेंट डिवाइसेस विच इज यूज इन फीडबैक एलिमेंट. ओके, सी दिस इज ई ऑफ टी इज रेफर्ड एज एरर सिग्नल. देन ई ऑफ टी इज ऑलरेडी शो इन अबव, दैट इज एक्चुएटिंग सिग्नल. सी ऑफ टी इज ऑल्सो शो, दैट इज आउटपुट कंट्रोल्ड. एंड देन बी ऑफ टी इज अ फीडबैक सिग्नल. देन सी द वर्किंग ऑफ दिस ब्लॉक डायग्राम. फर्स्ट ऑफ ऑल दिस इनपुट रेफरेंस दैट इज आर ऑफ टी इज गिवन टू द कंपैरेटर. देन व्हाट इज द फंक्शन ऑफ कंपैरेटर? दैट इट विल कंपेयर द टू सिग्नल दैट इज विच इज गिवन फ्रॉम फीडबैक सिग्नल एंड देन विच इज गिवन फ्रॉम रेफरेंस इनपुट. ओके, दिस सिग्नल विल बी कंपेयर एंड देन गिवन टू द that is error detector, that is a controller. This controller which is used as a error detector, then this controller will use the that is actuating signal. This actuating signal is given to the plant or the process. Okay, this actuating signal will gives the output which is given again to the feedback element. Okay, this is the working of block diagram of closed loop system. Okay, then see the definition of closed loop system. What is the difference in open loop system and closed loop system? Closed loop system, the definition is that any change in the output has effect on the input. Means agar output mein kya hua, चेंज हुआ, तो उसका जो इफेक्ट है वो किस पे होता है? इनपुट पे होता है. इसमें क्या होता था, अगर आउटपुट में चेंज हुआ तो इनपुट पे इफेक्ट नहीं होता है. ठीक है, ये इन दोनों में क्या है, डिफरेंस है. ओके, देन इसके एग्जांपल्स है अपने ऑटोमेटिक आयरन, देन ऑटोमेटिक कंडीशनिंग, देन वाटर लेवल कंट्रोलर. ये जो एग्जाम्पल्स है इसके क्लोज लूप के हम लोग डिटेल में देखने वाले हैं, एग्जाम में भी पूछते हैं आपको. तो इसके बाद में हम लोग देखेंगे कंपैरिजन ऑफ ओपन लूप सिस्टम एंड क्लोज लूप सिस्टम. ऑलरेडी हम लोगों ने डायग्राम में कंपैरिजन देख लिया है ब्लॉक डायग्राम में. उसके बाद में देख रहे हैं अपन लोग कि उसके सिस्टम और वर्किंग इसमें डिवाइसेस में उसकी बैंडविड्थ कैसी होती है, या फिर उसकी स्टेबिलिटी कैसी होती है, उसका कॉस्ट कैसा है सिस्टम का. ठीक है, तो ये सब हम लोग कंपैरिजन के फॉर्म में देख लेंगे. ठीक है, कंपैरिजन अगर आपको एग्जाम में कंपैरिजन का क्वेश्चन आए तो कंपैरिजन भी लिख सकते हो, या फिर आपको सेपरेट क्वेश्चन आए एक्सप्लेन द ओपन लूप सिस्टम, देन दिस पॉइंट्स मीन्स क्या करना है, यही पॉइंट को आपको क्या करना है, एक्सप्लेनेशन में इंक्लूड करना है. ठीक है, then see the comparison of open loop system and closed loop system. This is the very very important question. Okay, see one by one comparison. First point is that open loop system are less accurate. Accuracy जो है open loop system की कैसी होती है, less होती है. तो उसके opposite closed loop system की क्या होती है, आर एक्यूरेट, मीन्स एक्यूरेसी अच्छी होती है. ठीक है, उसके बाद सेकेंड पॉइंट देखेंगे, देन सी द सेकेंड पॉइंट दैट इज फीडबैक डज नॉट एग्जिस्ट. मीन्स इसके लिए जो है ओपन लूप सिस्टम के लिए अपने को फीडबैक नहीं चाहिए रहता है. फीडबैक मीन्स दैट इज द सेंसर्स, दैट इज टेम्परेचर सेंसर और वॉटर सेंसर. ओके, हीटर सेंसर, दिस टाइप ऑफ सेंसर. तो क्लोज लूप सिस्टम में क्या होता है, फीडबैक इज प्रेजेंट. क्लोज लूप सिस्टम में हम अपने लोगों को क्या चाहिए रहता है, फीडबैक लगता है, फीडबैक प्रेजेंट होता है. उसके बाद देखिए थर्ड पॉइंट है अपना कि जो बैंडविड्थ है द ओपन लूप सिस्टम बैंडविड्थ विल बी
स्मॉल, एंड क्लोज लूप सिस्टम द बैंडविड्थ विल बी लार्ज. बैंडविड्थ में डिफरेंस है स्मॉल और लार्ज. ठीक है, नेक्स्ट है अपना फोर्थ पॉइंट देखो. स्टेबल मीन्स इट इज मोर स्टेबल. ओपन लूप सिस्टम जो है वो कैसे रहते हैं, मोर स्टेबल रहते हैं, और क्लोज लूप सिस्टम कैसी होती है, लेस स्टेबल होती है. ठीक है, उसके बाद में जो है फिफ्थ पॉइंट देखेंगे. फिफ्थ पॉइंट में देखो कॉस्ट का पॉइंट है कि सिंपल एंड लो कॉस्ट. ओपन लूप सिस्टम कैसी होती है, सिंपल एंड लो कॉस्ट. क्लोज लूप सिस्टम कॉम्प्लेक्स एंड हाई कॉस्ट. मीन्स ये जो है सिस्टम कैसी होती है, कॉम्प्लेक्स, और इसकी कॉस्ट कैसी होती है, हाई होती है. ओके, उसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट, उसके बाद में सिक्स पॉइंट देखो कि इसका जो एरर डिटेक्टर एलिमेंट्स है वो नहीं लगता है. द एरर डिटेक्टर एलिमेंट्स इज नॉट रिक्वायर्ड इन ओपन लूप सिस्टम. तो उसके अपोजिट क्या है, एरर डिटेक्टर एलिमेंट्स इज रिक्वायर्ड इन क्लोज लूप सिस्टम. ओके, नेक्स्ट जो सेवन पॉइंट है वो देखो, इट गिव्स स्लो रिस्पॉन्स टू द इनपुट. इनपुट को क्या करता है, ये स्लो रिस्पॉन्स प्रोवाइड करता है. तो एग्जैक्ट अपोजिट टू क्लोज सिस्टम क्या करता है, फास्ट रिस्पॉन्स प्रोवाइड करता है इनपुट को. ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखो, एट पॉइंट, दैट इज डिस्टर्बेंस ऑकरिंग इन द प्रोसेस आर नॉट कंट्रोलेबल. ठीक है, जो भी प्रोसेस होती है ओपन लूप सिस्टम में, तो अगर उसमें डिस्टर्बेंस आ गया तो हम लोग क्या उसको कंट्रोल नहीं कर सकते. ठीक है, तो उसी के अपोजिट अगर क्लोज लूप सिस्टम में क्या होता है, डिस्टर्बेंस आ गया तो हम लोग क्या कर सकते हैं, उसको ऑटोमेटिकली कंट्रोल कर सकते हैं. डिस्टर्बेंस कैन बी कंट्रोल्ड ऑटोमेटिकली. ओके, नेक्स्ट देखिए नाइन्थ नंबर का पॉइंट, ये ऑलरेडी कवर्ड है, दैट इज द डेफिनेशन ऑफ ओपन लूप सिस्टम एंड क्लोज लूप सिस्टम. व्हाट इज डेफिनेशन ऑफ ओपन लूप, एनी चेंज इन द आउटपुट हैज नो इफेक्ट ऑफ द इनपुट. एंड देन क्लोज लूप सिस्टम, एनी चेंज इन द आउटपुट हैज इफेक्ट ऑफ द इनपुट. ओके, देन नेक्स्ट इज द एग्जाम्पल, ऑलरेडी आई हैव एक्सप्लेन और टेल, दैट इज एग्जाम्पल ऑफ ओपन लूप सिस्टम, दैट इज ऑटोमेटिक टोस्टर, कॉफी मेकर एंड ट्रैफिक कंट्रोल. एंड ओपन लूप सॉरी क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम, इट इज ऑटोमेटिक आयरन, एयर कंडीशनिंग मीन्स एसी, एयर कंडीशनिंग मीन्स अपना एसी, वाटर लेवल कंट्रोलर. ठीक है, ये है एग्जाम्पल्स है ओपन लूप सिस्टम और क्लोज लूप सिस्टम के. उसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे, 11 नंबर का पॉइंट. 11 नंबर का डिफरेंस है ट्रांसफर फंक्शन ऑफ ओपन लूप सिस्टम और ट्रांसफर फंक्शन ऑफ क्लोज लूप सिस्टम. वो क्या है, ट्रांसफर फंक्शन भी हम लोग डिटेल में नेक्स्ट फ्यू लेक्चर्स में देखने वाले हैं. तो दैट इज दिस इक्वेशन इज द ट्रांसफर फंक्शन ऑफ ओपन लूप सिस्टम, दैट इज जी ऑफ एस इज इक्वल टू सी ऑफ एस अपॉन आर ऑफ एस, दैट इज आउटपुट रिस्पॉन्स टू द इनपुट रिस्पॉन्स. दिस इक्वेशन इज द ट्रांसफर फंक्शन ऑफ ओपन लूप सिस्टम. देन नेक्स्ट इज द, दिस इज द इक्वेशन ऑफ ट्रांसफर फंक्शन ऑफ क्लोज लूप सिस्टम, दैट इज सी ऑफ एस अपॉन आर ऑफ एस इक्वल्स टू जी ऑफ एस अपॉन वन प्लस माइनस जी ऑफ एस इंटू एच ऑफ एस. दिस इज द ट्रांसफर फंक्शन ऑफ क्लोज लूप सिस्टम. ओके, नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट देखेंगे, 12 नंबर का डिफरेंस देखेंगे, दैट इज ऑलरेडी कवर. दिस इज द 12 नंबर कंपेरिजन पॉइंट, ऑलरेडी डिस्कस वॉट इज द कंपेर सॉरी डिफरेंस बिटवीन ब्लॉक डायग्राम ऑफ ओपन लूप सिस्टम एंड क्लोज लूप सिस्टम. ओके, देन नेक्स्ट टॉपिक विल बी covered in the next